हमें भी कविताएं लिखने पढ़ने का शौक़ है, इसलिए कविता कोश से शिव मंगल सिंह सुमन की कविता मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ, पढ़ने का कोशिश करता हूँ। उनकी कविताओं को मैं उनके जैसा तो नहीं पढ़ सकता, अगर उनके कुछ अंश को ही समझने का प्रयास करूँगा तो इसी में मैं अपने आप को बहुत मूल्यवान और आप लोगों के लिए भी सार्थक समझूंगा कि मैं उनकी लिखी कविता को अपनी भाषा में पढ़ने का कष्ट किया। मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ पर तुम्हें भूला नहीं हूँ। वो अपने कविता में कह रहे हैं, चल रहा हूँ क्योंकि चलने से थकावट दूर होती है। जल रहा हूँ किंतु जलने से सारी तिमिस नाचूर होती है। गल रहा हूँ क्योंकि घल का बोझ हो जाता हृदय का। ढल रहा हूँ क्योंकि ढल कर साथ पा जाता समय का। चाहता तो था कि रुक लूं पास में क्षण भर तुम्हारे, किंतु अनगिनत स्वर बुलाते हैं मुझे बाहें पसारे। अनसुनी करना उन्हें भारी प्रवंचन का पुरुषता, मुँह दिखाने योग रखेगी ना मुझको स्वार्थ परता। इसलिए ही आज युग की देहली को लांग कर मैं पथ नया अपना रहा हूँ। मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ पर तुझे भूला नहीं हूँ। ज्ञात है कब तक टिकेगी यह घड़ी भी संक्रमण की, और जीवन में अमर है भूख तन की भूख मन की। विश्व व्यापक वेदना केवल कहानी ही नहीं है, एक जलता सत्य केवल आँख का पानी नहीं है। शांति कैसी छा रही वातावरण में उदासी। तृप्ति कैसी हो रही सारी धरा ही आज प्यासी। ध्यान तक विश्राम का पथ पर महान अनर्थ होगा। ऋण न युग का दे सका तो जन्म लेना व्यर्थ होगा। इसलिए ही आज युग का अपने राग में भर गीत नूतन गा रहा हूँ। मैं बढ़े ही जा रहा हूँ पर तुझे भूला नहीं हूँ। सोचता हूँ आदि कवि क्या दे गए हैं हमें थाती। पहुँचने की वेदना से फट गई थी हाय छाती। जबकि पक्षी की व्यथा से आदि कवि का व्यथित अंतर प्रेरणा कैसे न दे सके कवि को मनुज कंकाल जर्जर। अन्य मानव और कवि में वो कहते हैं अन्य मानव और साधारण कवि में क्या अंतर होता है। अन्य मानव और कवि में बड़ा कोई ना अंतर, मात्र मुखरित कर सके मन की व्यथा अनुभूति का स्वर। वेदनाया सायब हृदयों में उमड़ती जो निरंतर। कभी न यदि कह दे उसे तो व्यर्थ भी वाणी का मिलावर। इसलिए ही मूक हृदय में घुमड़ती विवशता को
मैं सुनाता जा रहा हूँ, मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ, पर तुझे भूला नहीं हूँ। आज शोषक शोषितों में हो गया है जग का विभाजन। अस्थियों के नींवों पर यकरा खड़ा पर प्रासाद का तन, यानी महलों का। धातु के कुछ ठीकरों पर मानवी संज्ञा विसर्जन। मोल कंकड़ पत्थरों के बिक रहा मनुज जीवन। एक ही बीती कहानी जो युगों से कह रहे हैं, एक ही बीती कहानी जो युगों से कह रहे हैं। वज्र की छाती बनाए सह रहे हैं, रह रहे हैं। अस्थि मज्जा से जगत के सुख सदन गढ़ते रहे जो। छीन तर असिधार पर हंसते हुए बढ़ते रहे जो। अश्रु से उन धूलि धूसर जर्जर छत पगों को मैं भिगोता जा रहा हूँ, मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ, पर तुझे भूला नहीं हूँ। आज जो मैं इस तरह आवेश में हूँ, आज जो मैं इस तरह आवेश में हूँ, अनमना हूँ। यह न समझो मैं किसी का रक्त क्या प्यासा हूँ। आज मैं जो इस तरह आवेश में हूँ, अनमना हूँ। यह न समझो मैं किसी का रक्त का प्यासा बना हूँ। सत्य कहता हूँ पराये पैर का कांटा कसकता। धूल से चींटी कहीं दब जाए तो भी हाय करता। पर जिन्होंने स्वार्थवश जीवन विषाक्त बना दिया है, कोटि कोटि वो भूषितों का कौर तलक छीन लिया है। लाभ शुभ लिख कर जमाने का हृदय चूसा जिन्होंने, और कल बंगाल वाली लाश पर थूका जिन्होंने। बिलखते शिशु की व्यथा पर दृष्टि तक जिनने न फेरी, यदि क्षमा कर दूं उन्हें धिक्कार माँ की कोख मेरी। चाहता हूँ ध्वंस कर देना विषमता की कहानी। ओ सुलभ सबको जगत में वस्त्र भोजन और पानी। भव्य भवन निर्माण हित में मैं जर्जरित प्राचीनता का गढ़ ढहाता जा रहा हूँ, पर मैं बढ़ा ही जा रहा हूँ, पर तुझे भूला नहीं हूँ। थैंक यू, धन्यवाद। मेरे तरफ से उनकी कविताओं में अगर कुछ कमी रह गई हो तो मेरे सभी श्रोताओं से निवेदन है कि हमें क्षमा करने का कष्ट करेंगे। धन्यवाद।